19582 थे कल तक। आज एक और बेटा आ गया। बेटे धरती की इज्जत पर कुर्बान होकर इसकी गोद में आ सोए। ये कौन लजपाल है जो अपनी जान का सदका नहीं देते, सदके में जान ही दे डालते हैं, चाहे गुजर खान का सर्वर हो या चक नंबर 253 का तुफैल, लादिया का अजीज हो या कुंजा का शब्बीर, कराची का राशिद हो के जहलम का अकरम, पिंड मलका का महफूज हो के ढोक पीर बख्श का सवार, स्वाबी का शेर खान हो, गिजर का लालत जान हो या नकियाल का सैफ अली, ये सजीले धरती के रखवाले अपने खून के नजरानों से इसके दामन को गुलजार करते रहे। इनके सीनों पर तो तमगे हैं, एजाज हैं, हैदर के निशान हैं, मगर धरती के सीने पर इनकी कब्रों के तावीज ही इसके तमगे हैं। ये कौन सदाकत शार, ना किसी के माथे पर पशेमानी का पसीना है, ना दिल में जान जाने का मलाल, और ना ही अपनी कड़ियल जवानियां टूटने का गम। काफले का हर राही, इस दस्ते का हर सिपाही ये जानता है कि उसके जिम्मे धरती की हिफाजत है। जिंदगी खूबसूरत है, ये लजपाल अपनी सारी जिम्मेदारियां अल्लाह के हवाले करके मैदान में उतरते हैं। ये इश्क के किन धागों से बंधे हैं जो धरती की एक आवाज पर अपने प्यारों के माथे चूम कर लब्बैक कहते मौत की आंखों में आंखें डालने निकल पड़ते हैं।
खुदा की जमीन पर फसाद फैलाने वाला दुश्मन, वतन के उन बेटों का कि जिनकी जुबान पर नहीं दिलों में खुदा बसता है, कैसे मुकाबला कर सकता है? वो दिल जो फकत वतन के तहफ्फुज के लिए धड़कते हैं, जब बिजली बनकर दुश्मन के सर पर गड़ते हैं, तो फिर वही होता है जो हक व बातिल के हर मार्के में होता आया है। ये गाजी, ये पुरसरार बंदे, ये किस मट्टी से गुंधे हैं जो मौत के अक्खड़ सांड को सींगों से पकड़कर गिरा डालते हैं? मौत को मौत आ जाती है और ये मर के भी जिंदा रहते हैं। इन बर्फीले पहाड़ों में जहां रगों का खून भी जम जाता है, धरती के बेटे उसके तहफ्फुज के लिए जम के खड़े। बरहम मिजाज सहराओं की छाती पर पांव रखे उसके सब्र का इम्तिहान ले रहे हैं। समंदरों का सीना चीर कर कायनात की नब्ज रोक रहे हैं। गवादर से लेकर गिलगित तक, वाहगा से लेकर वाना तक, तख्त सुलेमान से लेकर चौलिस्तान तक, कराची से लेकर वजीरिस्तान तक, इनके मजबूत बाजू इसे अपने हिसार में लिए हुए हैं। इस धरती की आगोश में इसके 19,583 बेटे सो रहे हैं। कभी कान लगा के सुनो, धरती के धड़कते सीने में उनकी धड़कने सुनाई देंगी। कभी आंख जमा के देखो, गलियों, बाजारों, शहरों में इन्हीं शहीदों के लहू से उजाला है जो बढ़ता जा रहा है, अंधेरा सुकड़ता जा रहा है।